कहानी का शीर्षक कछुआ जो उड़ना चाहता था। टोबी नाम का कछुआ एक शांत तालाब के किनारे रहता था और आकाश में ऊंचे उड़ते पक्षियों को देखना पसंद करता था। हर दिन वह ऊपर देखता और आह भरता, ओह काश मैं भी उड़ पाता। उसके दोस्तों ने दयालुता से हंसा। कछुए उड़ते नहीं हैं टोबी, मिमी बत्तख ने कहा। लेकिन टोबी ने हार नहीं मानी। उसने छोटी चट्टानों से कूदने की कोशिश की, अपने पैर फड़फड़ाए, यहां तक कि पत्तों से पंख भी बनाए, लेकिन कुछ काम नहीं आया। एड एक दिन दोस्ताना हंसों ने टोबी के प्रयासों पर ध्यान दिया। हम आपको यह महसूस करने में मदद करेंगे कि उड़ना कैसा होता है, उन्होंने कहा। उन्होंने टोबी के खोल के चारों ओर एक मजबूत बेल बांधी और उसे धीरे से हवा में उठा लिया। टोबी वह आश्चर्यचकित। हवा तेजी से गुजरी और उसने नीचे पूरा जंगल देखा। लेकिन जैसे ही उसने चिल्लाने के लिए अपना मुंह खोला, मैं उड़ रहा हूं, वह शांत रहना भूल गया और फुर्र वह बेल से फिसल गया और एक में गिर गया, अक्सर झाड़ी जमीन पर वापस। टोबी हिल गया था लेकिन सुरक्षित था। वह हंसा और कहा, शायद मैं उड़ने के लिए नहीं बना हूं, लेकिन अब मैं जानता हूं कि दुनिया ऊपर से कितनी अद्भुत दिखती है। उस दिन से टोबी ने कोशिश करना बंद कर दिया, कुछ ऐसा बनने की कोशिश करने के बजाय जो वह नहीं था, और इस पर ध्यान केंद्रित किया कि वह क्या कर सकता था, जैसे तैरना, घूमना और एक अच्छा दोस्त बनना।